यात्रीगण कृपया ध्यान दें। गाड़ी संख्या 1847 कलिंगा उत्कल एक्सप्रेस जो नदी ऋषिकेश से चलकर पुरी को जाने वाली प्लेटफॉर्म क्रमांक 2 पर आ चुकी है। May I have your attention please? Train number 18478 Kalinga Utkal Express from Yognadi, Rishikesh to Puri has arrived on platform number 2. यात्रीगण कृपया ध्यान दें। गाड़ी संख्या 1847 कलिंगा उत्कल एक्सप्रेस जो नदी ऋषिकेश से चलकर पुरी को जाने वाली प्लेटफॉर्म क्रमांक 2 पर आ चुकी है। May I have your attention please? Train number 18478 Kalinga Utkal Express from